This Ramzan transmission is brought to you by OK State and Builder, Cosmos Realtor and Builder, MNJ Shipping Line, Al Ibrahim Eye Hospital, Arfad State and Marketing, in association with One World Builder, Help International Welfare Trust, Bombay Lighthouse, Musani Electronics, Shan Marketing, Maimon Lawyers Forum, Bilwani Law Associates, North City School of Arts, Students Right Way, Al Maryam Real Estate, H. Dandor Production, Hoor Kitchen and Catering, Home Solution Real Estate and Builders, Behria Town, Karachi, H&H Homeopathic and Hajama Clinic, Pakistan Maimon Gujarati Movement. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما آمین ثم آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں ڈاکٹر ہرانیز بومبیا اور آپ کے پیش خدمت ہوں صحت مند رمضان میں. جیسے کہ ناظرین آپ جانتے ہیں کہ رمضان جو ہے ہمارا بہت ہی فائدے والا مہینہ ہے. اس کے اندر ہم بہت ساری چیزیں اس طرح کرتے ہیں تاکہ ہماری روح کو بھی تسکین ہو, ہماری جسم کو بھی فائدہ ہو. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ ہمارا روٹین چینج کرتی ہیں پر بہتری کی طرف لاتے ہیں. رمضان جیسے ہی آتا ہے, روٹین چینج ہوتا ہے تو مزہ آتا ہے اس روٹین میں. بٹ کچھ چیزیں اس طرح ہوتی ہیں رمضان کے اندر جس کی وجہ سے جو ہے ہمیں تھوڑی سی ہم پرابلمس کی طرف بھی جاتے ہیں. جس طرح کہ اگر ڈیہائیڈریشن بہت ہو یا کچھ مریضوں کو یو ٹی آئی کا ایشو بہت کامن ہوتا ہے, اسپیشلی خواتین میں یو ٹی آئی جس کو کہتے ہیں یورینری ٹریک انفیکشن یا پیشاب کا انفیکشن, وہ بہت کامن ہو جاتا ہے رمضان میں. اسی لیے آج ہم نے اسپیشلی اس بات پہ ڈسکشن کرنے کے لیے ایک یورو گائناکولوجسٹ کو بلایا ہے جو کہ ہمیں اس کے لیے ہمیں بتائیں گی کہ اس میں کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے, اور اس کی ہمیں ساری ڈیٹیلز اور ساری نالج ہم ان سے لیں گے آج. تو ہم ویلکم کرتے ہیں ڈاکٹر لبنا رزاق کو جو کہ یورو گائناکولوجسٹ ہیں اور گائنی آپس کو ڈیل کرتی ہیں. تو ہم ویلکم کرتے ہیں, کیسی ہیں ڈاکٹر لبنا آپ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام, میں ٹھیک ہوں, آپ کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. تھینک یو ڈاکٹر لبنا, آپ نے ٹائم نکالا ہمارے لیے, آپ یہاں پہ آئیں آج ہمارے لیے. تو ڈاکٹر لبنا آپ ہمیں بتائیے کہ بیسکلی یہ یو ٹی آئی کیا ہے؟ دیکھیں, یو ٹی آئی مطلب یورینری ٹریک انفیکشن. یورینری ٹریک انفیکشن مطلب کہ مثانے کی نالی جو گردے سے کنیکٹ کرتی ہے یوریٹر اور کڈنی, ان تینوں چیزوں کا انفیکشن. اوور آل ہم کہتے ہیں یہ ہے انفیکشن, جبکہ اگر یہ گردے کا انفیکشن ہے تو یہ پائلونیفرائٹس ہے, اور جو یو ٹی آئی ہے وہ بیسکلی یورینری بلیڈر یعنی کہ مثانے کا انفیکشن. زیادہ تر خواتین میں یو ٹی آئی بہت کامن ہے, اور مثانے کا انفیکشن جو ہے وہ زیادہ کامن ہے, اور اگر اس کو وقت پر ٹھیک نہ کیا جائے تو یہی انفیکشن اوپر اسینڈ کرتا ہے اور گردے یعنی کہ کڈنی کو متاثر کرتا ہے, وہ پائلونیفرائٹس میں کنورٹ کرتا ہے, اور پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ بہت زیادہ تیز بخار کا آنا, اور ایون کہ کڈنیز فیل ہو جاتی ہیں, ڈائلسس کی ضرورت بھی پڑ جاتی ہے اگر وقت پر پائلونیفرائٹس کو ٹریٹ نہ کیا جائے, اور ہاسپٹل میں ایڈمیشن اور بہت ساری کمپلیکیشنز کی صورت میں نمودار ہوتی ہیں. تو آپ ہمارے ناظرین کو بتانا چاہیں گے کہ اس کی علامات کیا ہوتی ہیں, ہم شروع سے اس کو کس طرح کیچ کر سکتے ہیں تاکہ ہم اتنی کمپلیکیشنز میں نہ پڑیں؟ دیکھیں, یورینری ٹریک انفیکشن مطلب یہ کہ پیشاب کا انفیکشن, اس میں جو علامتیں ہوتی ہیں اس میں سب سے پہلے ہے پیشاب کا جل کے آنا, بار بار پیشاب کا آنا, پیشاب کا کنٹرول کا ویک ہو جانا, یعنی کہ آپ کو جب پیشاب محسوس ہو تو آپ واش روم تک نہ جا پائیں اور لیک ہو جائے, ساتھ ہی ساتھ وہ پیشاب میں جلن ہو, پیشاب کرتے ہوئے درد ہو, پیٹ کے نچلے حصے میں درد, بعض اوقات کسی کو بہت تیز بخار کے آتا ہے, پھر پین ہے گردوں کی طرف پین, کمر کی طرف پین, اور بعض اوقات کسی کو تو پیشاب رک رک کے بھی آتا ہے اور تکلیف سے ہوتا ہے, پیشاب جتنا محسوس ہو رہا ہے اتنا ہو نہیں پا رہا, اور ہر تھوڑی دیر کے بعد یہ حاجت ہوتی ہے کہ ہمیں پیشاب آ رہا ہے. یہ وہ علامتیں ہیں جو عام ہم ہر کسی میں دیکھتے ہیں. ہاں, جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے تو یہ علامتیں جو ہوتی ہیں نا وہ اتنی کلیئر نہیں ہوتی, جیسے بڑی عمر کے 50 سے اوپر کی خواتین ہیں ان میں یہ علامتیں نہیں ہوتی. ان میں جو علامتیں ہوں گی یو ٹی آئی میں, اس میں جیسے صحت کا گرنا,
उल्टी जैसा महसूस होना, उल्टी होना, खाना ना खाना, नींद जैसा महसूस होना, ये अलामतें उनमें ज़्यादा कॉमन होती हैं, ना कि क्लियर कट ये हों कि पेशाब बार बार आ रहा हो या रुक रुक के आ रहा हो या जल्द। और सारे मरीज में सारी अलामतें भी नहीं होती, कुछ एक एक अलामत होगी, किसी में दो होगी और हो सकता है किसी में से ज़्यादा हो, पर ज़्यादातर मरीजों में आपको एक या दो अलामत बहुत आराम से मिल जाती है या हम अपने आप को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है हमें ये सारी अलामतें हों, पर हम एक दो जो भी हमें अगर महसूस होता है कि ये नॉर्मल से हट के रहे हमारे साथ, तो हमें महसूस होता है कि ये हमारे साथ मुख्तलिफ हो रहा है और उस वक्त हमें आइडेंटिफाई करना चाहिए कि ये पेशाब का इन्फेक्शन है। दूसरी बात ये कि ये जो पेशाब की अलामतें जो मैंने बताई ना, पेशाब के बहुत बहुत सारे मसाइल हैं जिसमें यही सारी अलामतें होती हैं। बिल्कुल। लेकिन जब पेशाब में इन्फेक्शन होता है ना, तो उसमें जो अलामतें हैं वो कम अरसे के लिए, जैसे वो हफ्ता भर से होंगी, आपको 8 दिन से होंगी, 4 दिन से होंगी, सालों से अगर आपको ये अलामतें हैं तो वो पेशाब का इन्फेक्शन नहीं है, वो पेशाब के दूसरे मसाइल हैं जिसको जानना चाहिए, अपने डॉक्टर के पास जाना चाहिए, उसका इलाज कराना चाहिए, उसको भी आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है। और सब जो मसाइल हैं उसका हल मौजूद है। बाज़ों का लोग ये भी समझते हैं कि हमें पेशाब का ही मसला है क्योंकि हमारी उम्र बढ़ रही है, या सिर्फ हम ख़वातीन हैं, या सिर्फ हम हैं जो हमें हो रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है, सब मसाइल का हल मौजूद है। अपना चेकअप कराना चाहिए और देखना चाहिए। आपने बहुत अच्छी बात की है कि हमें डिस्कशन करना बहुत ज़रूरी है, अपनी बात को इजहार करना ज़रूरी है, आइडेंटिफाई करना ज़रूरी है। ठीक है, अच्छा अब आप बताइए कि जिन लोगों को अगर ये इन्फेक्शन हो गया है या हो रहा है, तो उसके लिए क्या इम्पॉर्टेंट बात है? क्योंकि बहुत इम्पॉर्टेंट बात ये है कि ओवर द काउंटर्स एंटीबायोटिक मिलती हैं। अब किसी को इस तरह पता चल गया कि ये मेरे साथ ये अलामत हो रही है, तो मुझे इन्फेक्शन नहीं है तो मैं डॉक्टर के पास क्यों जाऊँ, मैं इसके लिए एंटीबायोटिक ले लेता हूँ। हमारे मुल्क में इतनी कॉमन है ओवर द काउंटर एंटीबायोटिक लेना कि मतलब कि हर कोई पैनाडोल की तरह इसे ले रहा है। तो इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगी, क्या सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हम उस चीज़ को आइडेंटिफाई करने के बाद वो चीज़ करें और फिर हम दवाइयों की तरफ बढ़ें? देखें, पेशाब का इन्फेक्शन अगर यूटीआई हो रहा है तो सबसे पहले अपने डॉक्टर के पास जाएं। डॉक्टर आपका टेस्ट कराएगा जो कि ये बताएगा कि आपको इन्फेक्शन है या नहीं है। एक होता है यूरिन कल्चर का टेस्ट। कोई भी एंटीबायोटिक शुरू करने से पहले कल्चर देना लाजमी है। कल्चर वो टेस्ट है जिसकी रिपोर्ट कम से कम 3 दिन के बाद या ज़्यादा से ज़्यादा 7 दिन के अंदर रिपोर्ट आती है। वो 3 दिन के बाद जो रिपोर्ट आती है, और वो जो 3 दिन हैं उसमें आपका डॉक्टर वो देखेगा कि आपके क्या अलामतें हैं, कौन सा जरासीम कॉमन है, कौन सी एंटीबायोटिक, वो जो एम्पेरिकल एंटीबायोटिक कही जाती है, और जो आजकल नॉर्मल ज़्यादा लोगों को उस चीज़ का इन्फेक्शन हो रहा है उस हिसाब से वो दवाई दी जाती है। और वो कि वो आपका जो जरासीम आ रहा है या जिस एरिया से आप बिलोंग करते हैं या जिस तरह का आपके सिम्टम्स हैं उसको देखते हुए डॉक्टर आपको एम्पेरिकल एंटीबायोटिक एडवाइस करता है, वो सिर्फ 3 दिन के लिए, और फिर आपका कल्चर देख कर वो चेंज करता है एंटीबायोटिक, या उसी एंटीबायोटिक को, अगर आपका वो जरासीम उस एंटीबायोटिक को सेंसिटिव है, वो उसके लिए काम कर सकता है, तो वो एंटीबायोटिक कंटिन्यू की जाती है। और एंटीबायोटिक कम से कम 7 दिन का डोज होता है। 3 दिन ले ली, 4 दिन ले ली तो बहुत प्रॉब्लम हो जाता है। एक दफ़ा सिम्टम्स लोग ये भी करते हैं कि जहाँ दवाई खाना शुरू हुई और सिम्टम्स ठीक होना शुरू हुए तो हम वो दवा बंद कर देते हैं। बिल्कुल, होता ये है कि वो उस या उनको ये लग रहा होता है कि वो हमें हैवी लग रही है, या उनको लग रहा है कि बहुत बड़ा डोज दे दिया है तो तबीयत ठीक हो गई है तो भी छोड़ देते हैं, उस पर भी आते हैं। तो वो जो एक तो ये है कि प्रॉपर डोज पूरी लेनी है, 7 दिन आपने दवा ज़रूर खानी है जो आपको डॉक्टर दे रहा है, बीच में बंद ना करें, क्योंकि होता ये है कि दवा बीच में बंद करने से वो जरासीम उस वक्त के लिए चुप हो जाता है, 1 महीने बाद 1.5 महीने बाद 2 महीने बाद वो दोबारा होगा, और इस दफ़ा जो जरासीम अब आएगा वो ज़्यादा खतरनाक होगा बनिस्बत पुराने वाले के। तो वो रेजिस्टेंट जिसे हम कहते हैं कि एंटीबायोटिक से जो जरासीम रेजिस्टेंट हो जाते हैं, कोई एंटीबायोटिक अब काम नहीं कर रही, अब इंजेक्शन की तरफ जाना है, तो वो उसूल होता इसी तरह है, क्योंकि आपने पहले जो एंटीबायोटिक लेते रहे हैं बंटियों की तरह जो खाते रहते हैं एंटीबायोटिक, उनमें फिर जो आपको जरासीम जो आता है वो ज़्यादा खतरनाक होता है। दूसरी बात ये प्रॉपर डोज, जैसे आपने कहा प्रॉपर डोज में एंटीबायोटिक लेना बहुत ज़रूरी है। अगर एंटीबायोटिक आपको लग रहा है कि नहीं भाई ये तो 1 ग्राम की दे दी है, ये तो बहुत ज़्यादा डोज है, मेरा गला जल जाएगा, मेरा पेट जल जाएगा, अरे कुछ नहीं जलता, आपकी बॉडी वेट के हिसाब से एंटीबायोटिक का डोज होता है और वही आपके उस जरासीम को मारने के लिए है। अगर आप कम डोज में दवा लेंगे तो वो कोई फ़र्क नहीं करेगा। अगर वो डोज आपको सूट नहीं करती, अब अपने डॉक्टर के पास दोबारा जाएं, अपना एंटीबायोटिक चेंज कराएं, लेकिन प्रॉपर डोज में अगर आप दवा नहीं लेते, जो दवा 3 वक्त खाने की है वो 3 वक्त खाएं, उसको अगर 2 टाइम आप कर देंगे और आप कहें मैं 5 दिन नहीं ले रहा, मैं 10 दिन ले रहा, तो कोई फ़ायदा नहीं होता। प्रॉपर डोज में और उन्हीं दिनों में लेना बहुत ज़रूरी होता है, अदरवाइज वो आपको
फायदे की जगह नुकसान, और जो रुक रुक के लेते हैं कि यार दो दिन ले ली फिर भूल गए फिर दो दिन ले ली, तो ये तो बहुत वो तो हाँ वो तो बहुत ही गलत आदत है, वो आपको और फायदे की जगह नुकसान कर नुकसान है, क्योंकि आप रेजिस्टेंट कर रहे हैं अपने बैक्टीरिया को, ताकतवर कर रहे हैं अपने बैक्टीरिया को। बहुत अच्छी बात बताई आपने। अच्छा डॉक्टर लुबना एक और बात बताइए, आपके जो मरीज अभी तो खैर जिनको इन्फेक्शन है उनके लिए आपने ये बात बताई कि हमें ये कल्चर कराना चाहिए और दवाइयाँ फिर हमें डिस्कस करके लेनी चाहिए, जिन लोगों को ये रिकरेंट यूटीआईज होते हैं उनके लिए क्या कॉजेज हैं या उनके लिए क्या करना चाहिए कि उनको ये रिकरेंट यूटीआईज ना हो? देखिए खवातीन में रिकरेंट यूटीआई मतलब कि बार बार इन्फेक्शन का होना बहुत कॉमन है। जैसे अगर 100 खवातीन हैं उसमें से 70 खवातीन ऐसी हैं जिनको ज़िंदगी में पहली दफ़ा ज़रूर होगा यूटीआई, उन 70 में से 25 ऐसे खवातीन हैं जिन्हें बार बार इन्फेक्शन होगा। बार बार इन्फेक्शन इस तरह हम कहते हैं कि मतलब सिर्फ जलन हो जाना पेशाब में या बार बार आना वो यूटीआई नहीं है। यूटीआई हम तब कहते हैं कि अगर आपका यूरिन कल्चर पॉजिटिव आए और साल में 3 दफ़ा या 6 महीने में 2 दफ़ा आपका यूरिन का कल्चर पॉजिटिव आए तो हम लेबल करते हैं वो है रिकरेंट यूटीआई ट्रैक इन्फेक्शन या रिकरेंट यूटीआई। अगर जिनको रिकरेंट यूटीआई हो रहे हैं उनके लिए ये होता है कि वो अपने डॉक्टर को दिखाते हैं और आपको एक होता है प्रोफाइलेक्सिस एंटीबायोटिक जो कि 1 महीने भर 2 महीने भर लो डोज एंटीबायोटिक दी जाती है ताकि वो दोबारा इन्फेक्शन ना हो, वो तो आपका डॉक्टर एडवाइज़ करता है। इसके अलावा जिनको रिकरेंट यूटीआईज हो रहे थे कुछ एहतियात होती हैं जिसमें डाइट के हवाले से एहतियात होती है, कुछ सफाई के हवाले से एहतियात होती है ताकि बार बार इन्फेक्शन ना हो। किनको बार बार इन्फेक्शन होगा किनको नहीं होगा ये तो बताना मुश्किल होता है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं एहतियात जो हम बताते हैं जिसमें सबसे पहले आ जाता है दाइमी कब्ज़ कॉन्स्टिपेशन। अगर कॉन्स्टिपेशन रहेगा तो आपको पेशाब के मसाइल होंगे और उसके साथ साथ इन्फेक्शन भी होगा। कब्ज़ ना रहने दें, ख़ासतौर पर अब रमज़ान है तो रमज़ान में बहुत देखा गया है कि क्योंकि हम जो रोगनी अफ्तार जो बहुत ज़्यादा तली हुई चीज़ें उससे कब्ज़ बहुत होता है, फिर जिस तरह की हमारी डाइट होती है हम फाइबर डाइट नहीं लेते हैं तो उसमें हमारा कब्ज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और जहाँ कब्ज़ होगा वहाँ आपको यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन बढ़ेगा। तो जिन खवातीन को इन्फेक्शन होते हैं वो ज़रूर ये गौर करें कि क्या उन्हें कब्ज़ तो नहीं रहती। कब्ज़ का मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि आपको रोज़ पॉटी हो रही है, लेकिन अगर कब्ज़ का मतलब ये है कि अगर आपको पॉटी हो रही हो लेकिन बगैर अगर जोर लगा के पॉटी कर रहे हैं, दर्द के साथ हो रही है या आपकी जो पॉटी है वो कोई शेप बना रही है तो मतलब ये वो कब्ज़ की फॉर्म है, वो नहीं होनी चाहिए। मतलब उसकी जो पॉटी की जो शक्ल है वो खाने से वो नहीं करना चाहिए मुशाबियत, जैसे खिचड़ी या कुछ कैसी होती है ऐसा आपका फॉर्म होनी चाहिए, कोई शक्ल नहीं बननी चाहिए। अगर ऐसी नहीं है तो मतलब आप कब्ज़ के दायरे में हैं और उस कब्ज़ को तोड़ने के लिए आप जो गिज़ा है उसमें आप फाइबर इंटेक ज़्यादा करें, इस्पगोल का इस्तेमाल करें, अलसी के बीज आते हैं वो लें और उसके साथ साथ ऐसी फ़ाइबर लें जैसे सेब हो गया, फल ऐसे हैं लें जिसमें फ़ाइबर ज़्यादा हो, छिलके के साथ सेब का लेना, ठीक है। ये सारी ऐसी डाइट में ऐसी चीज़ें रखें जो कि आपकी जो है गंदम का आटा उसका इस्तेमाल करें, सफ़ेद आटा हो गया, इन चीज़ों को अवॉइड करें। चावल का इस्तेमाल हमारे में बहुत ज़्यादा है तो उन चीज़ों को अवॉइड करें, जो बर्गर पिज़्ज़ा जो हम लेते हैं जो कि हमारी डाइट्स ऐसी हैं तली हुई चीज़ें तो वो हमारे कॉन्स्टिपेशन की तरफ लेकर जाती हैं, तो वो ना किया जाए तो उससे कब्ज़ में काफ़ी बेहतरी होती है। कब्ज़ ना रहने दें वो यूटीआई को बढ़ाता है। फिर उसके अलावा दूसरी चीज़ पर आएँ तो फिर ये है कि अगर मसाना पूरा क्लियर नहीं होता, मसाने में पीछे पेशाब रुकता है तो वो बार बार इन्फेक्शन का बाइस बनता है। फिर कुछ सफाई का, क्योंकि खवातीन का होना ही एक यूटीआई का रीज़न है क्योंकि कुदरत की तरफ से पेशाब और पॉटी की जगह काफ़ी करीब करीब बनी हुई है, तो उस वजह से सफाई करते वक्त अगर पॉटी की जगह को अलग और पेशाब की जगह को अलग साफ़ किया जाए तो ये होता है कि आपकी हैंड की जो मूवमेंट्स हैं वो थोड़ी रिस्ट्रिक्ट की जाएँ, तो फिर आपको इन्फेक्शन को एक जगह से दूसरी जगह फैलने में ना फैलें इसके लिए कोशिश की जाए। तो ये होता है डाइट में पानी का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाए, ख़ासतौर पे अब रमज़ान है तो रमज़ान में अक्सर देखा है लोगों को पेशाब में जलन बहुत ज़्यादा होने शुरू हो जाती है, इन्फेक्शन ज़्यादा होता है, तो उसमें पानी का इंटेक ज़्यादा रखें, ख़ासतौर पर सहरी से अफ्तार तक, अफ्तार से सहरी तक का दरमियान का जो हिस्सा है उसमें पानी इंटेक ज़्यादा रखें। वो ग़िज़ा लें जिसमें पानी ज़्यादा हो। मीठी मशरूबात का इस्तेमाल कम से कम किया जाए क्योंकि वो आपके आपकी थर्स्ट को बहुत ज़्यादा और बढ़ाता है और इन्फेक्शन का लामतों को करता है।
दूसरा ये दही का इस्तेमाल करें, वो आपके यूटीआई को प्रिवेंट करता है। हमारे पास फ्रूट्स भी इस तरह आ रहे हैं कि जो है रमजान में वाटरमेलन है, मेलन है, उसका इस्तेमाल इनके जूस आप बना कर ले सकते हैं, उससे रोजा अफतार करें, सहरी में वो करें, कच्ची लस्सी का इस्तेमाल करें, दही सहरी अफतारी में दोनों में लें, पानी का इंटेक बहुत अच्छा अपना रखें, तो इस तरह आप अपने इन्फेक्शन को बचा सकते हैं। और इसके अलावा क्रैनबेरी जूसेस आते हैं, वो उसका इंटेक भी बहुत अच्छा है, अगर वो लिया जाए तो वो भी आपको इन्फेक्शन को प्रिवेंट करता है। इवन अब तो जूसेस अलग अलग ब्रांड के नेम से अवेलेबल हैं, उसको जूस बनाकर उसका लें तो वो भी इन्फेक्शन को बचाता है। थैंक यू डॉक्टर लुबना, आपने हमें बहुत डिटेल बताया कि यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन से हम किस तरह अपने आप को बचा सकते हैं, या अगर हमें हो गया है तो हमें उसको किस तरह अपने आप को ट्रीट करवाना है। आपका कोई लास्ट मैसेज हमारे ऑडियंस के लिए? मैं तमाम सुनने वालों को ये कहूँगी कि जो पेशाब के मसाइल हैं और ख़ासतौर पर पेशाब का इन्फेक्शन, ये ऐसी कोई बीमारी नहीं है जिसका इलाज नहीं है, इसका इलाज मौजूद है। सिर्फ सबसे पहले अपनी डाइट पर ध्यान रखें कि हम क्या खा रहे हैं, किस तरह खा रहे हैं, हर चीज़ का तवाज़ुन रखना बहुत ज़रूरी है। डाइट को तवाज़ुन के साथ लें, फ़ाइबर इनटेक अपना अच्छा रखें, और जब भी कोई आपको प्रॉब्लम है तो डॉक्टर से रुजू करें, ना कि महल्ले वालों, घर वालों, पड़ोसियों से पूछें कि अगर उन्हें ये प्रॉब्लम हुई थी तो हम क्या लें, क्योंकि एक ही प्रिस्क्रिप्शन सबके लिए फ़ायदेमंद नहीं होती, और जो उनके लिए बेहतर था वो आपके लिए बेहतर हो नहीं सकता। तो बेहतर है कि डॉक्टर को वक्त पर दिखाएं, ताकि नुकसान होने से, ज़्यादा नुकसान होने से बेहतर है कि उस प्रॉब्लम का इलाज हो जाए और आप वक्त पर ठीक हो जाएं। शुक्रिया। थैंक यू डॉक्टर लुबना। उम्मीद है नाज़रीन आपको ये प्रोग्राम हमारा नॉलेजबल लगा होगा, इससे आपको फ़ायदा हुआ होगा। दिस इज़ मी डॉक्टर हिरानीस बुम्बिया साइनिंग ऑफ इस अपनेपन के साथ, कि अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम। This Ramzan transmission is brought to you by OK State and Builder, Cosmos Realtor and Builder, MNJ Shipping Line, Al Ibrahim Eye Hospital, Arfad State and Marketing, in association with One World Builder, Help International Welfare Trust, Bombay Lighthouse, Musani Electronics, Shan Marketing, Maimon Lawyers Forum, Bilwani Law Associates, North City School of Arts, Students Right Way, Al Maryam Real Estate, H. Dandor Production, Hoor Kitchen and Catering, Home Solution Real Estate and Builders, Behria Town, Karachi, HNH Homeopathic and Hajama Clinic, Pakistan Maimon Gujarati Movement.